बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्लेस्ड किचन में खुश आमदीद। आज हमने अपने किचन में एक बहुत ही मज़ेदार मिल्क शेक बनाया है, वो है कॉफ़ी मिल्क शेक। बहुत अरसे से मैं आप लोगों को कॉफ़ी की ऐसी रेसिपी देना चाह रही थी जो आप गर्मियों में इंजॉय कर सकें। गर्मियों के लिहाज से कोल्ड कॉफ़ी भी बहुत बेहतरीन होती है, लेकिन उसके अंदर अमूमन आइसक्रीम डाली जाती है। मैं चाह रही थी कि कुछ ऐसी रेसिपी हो जो थोड़ी बजट फ्रेंडली भी हो, कोल्ड कॉफ़ी की निस्बत थोड़ी सस्ती पड़ जाए और मज़े में भी कोल्ड कॉफ़ी से कम ना हो। तो इंशाअल्लाह ताला आपको ये कोल्ड कॉफ़ी से ज़्यादा मज़ेदार लगेगी। इसके लिए हमने एक ब्लेंडर जग लिया है। अब हम उसके अंदर ठंडा दूध शामिल करेंगे। ठंडा दूध मैं 2 कप शामिल कर रही हूँ। नॉर्मल चाय वाला कप है मेरे पास जो मैंने इसका नाप लिया है। आप इसके अलावा ये भी ख़्याल करें कि अगर आपने नॉर्मल दूध लेना है घर में जो हमारे आता है, तो फिर आप उसको बॉयल कर लें अच्छे तरीके से और फिर ठंडा करके इसके अंदर शामिल करें। क्योंकि दूध जितना ठंडा होगा मिल्क शेक उतना ही मज़े का लगेगा। हम इसके अंदर बर्फ़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन ये ख़्याल रहे कि दूध के ऊपर बहुत ज़्यादा मलाई ना हो, वरना जब हम उसको ब्लेंड करते हैं तो वो मक्खन सा बन जाता है और वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। ब्लेंडर में 2 कप दूध शामिल कर दिया है। अब हम इसके बाद कुछ मज़ीद चीज़ें इसके अंदर शामिल करेंगे। हमने इसके अंदर 3 इन 1 कॉफ़ी का साशे लिया है। ये बिल्कुल तैयार शुदा कॉफ़ी होती है। इसके अंदर ड्राई मिल्क भी होता है, चीनी भी होती है और कॉफ़ी भी होती है। लेकिन हम इसको दूध में बना रहे हैं। मैं तो अगर इसकी हॉट कॉफ़ी बनाऊँ तब भी मैं इसको दूध में ही शामिल करती हूँ, पानी में कभी भी शामिल नहीं करती, क्योंकि पानी के अंदर वो टेस्ट नहीं आता, दूध के अंदर जितना वो मज़े का लगता है। अब पूरा का पूरा साशे हमने इसके अंदर शामिल कर दिया है। अमूमन 1 कप के लिए 1 साशे होता है, लेकिन चूँकि हम मिल्क शेक बना रहे हैं इसलिए हम मज़ीद चीज़ें भी शामिल कर रहे हैं। अब कोको पाउडर 1 टेबलस्पून भर के मैंने इसके अंदर शामिल किया है। जब आप इसको पैमाइश करेंगे 1 टेबलस्पून से, तो फिर लेवल्ड ना हो बल्कि थोड़ा-सा भरा हुआ हो। इससे भी बहुत ही मज़ेदार टेस्ट इसका बनेगा इंशाअल्लाह ताला। कॉफ़ी और कोको पाउडर शामिल करने के बाद अब हम इसके अंदर 2 टीस्पून चीनी शामिल कर रहे हैं। वैसे तो चीनी उसके अंदर शामिल है, लेकिन चूँकि हमने कोको पाउडर डाला है इसलिए मज़ीद हम चीनी शामिल कर रहे हैं। अब इसको मज़ीद रिच और क्रीमी बनाने के लिए 2 टेबलस्पून ड्राई मिल्क यानी कि खुश्क दूध शामिल कर रहे हैं। ये आप ज़रूर चीज़ें शामिल कीजिएगा और आप फिर मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों का ये मिल्क शेक कैसा बना है। इंशाअल्लाह ताला आप कोल्ड कॉफ़ी भूल जाएँगे, ये इतना मज़ेदार है। अब इसको हमने ब्लेंड कर लिया है। ब्लेंड करने के बाद अब हम इसकी सर्विंग करेंगे। कॉफ़ी का जो स्पेशल एक मग होता है उसके अंदर हम इसको निकाल रहे हैं। ये वैसे कोल्ड कॉफ़ी का मग होता है या आप इसको मिल्क शेक का मग कह लें, स्ट्रॉ के साथ होता है, बहुत खूबसूरत सा मग है। अब हम इसके अंदर ये शामिल कर रहे हैं। ये बहुत ही ईज़ी भी है और बहुत ही इकोनॉमिकल भी पड़ता है। बाज़ार से अगर आप कोल्ड कॉफ़ी पीते हैं या अगर आप घर में भी बनाते हैं तो उसके लिए चूँकि आइसक्रीम चाहिए, तो इसलिए वो ज़रा कॉस्टली पड़ता है। अब इस साशे के साथ एक मज़ीद छोटा-सा कॉफ़ी का एक साशे मौजूद था, इसके साथ ही लगा हुआ था, वो हम इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे और जब हम इसको पीते हैं तो इसके ज़रात मुँह में आते हुए बहुत मज़े के लगते हैं और साथ-साथ ये देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। कॉफ़ी मिल्क शेक रेडी है। अपने हर प्रोग्राम में हम एक दुआ पढ़ते हैं। आइए आज की बहुत खूबसूरत दुआ पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इलाहा जिब्रीला व मीकाईला व इसराफीला व इलाहा इब्राहीमा व इस्माईला व इसहाक़ा आफ़िनी वला तुसल्लितन्न अहदम मिन खल्क़िका अलय्य बिशैइन ला ताक़त ली बिह। तर्जुमा: ए अल्लाह, जिब्राईल और मीकाईल और इसराफील के माबूद और इब्राहीम, इस्माईल और इसहाक़ अलैहिमुस्सलाम के माबूद, तू मुझे आफ़ियत दे और मेरे ऊपर अपनी मखलूक में से किसी को भी किसी ऐसी चीज़ के साथ मुसल्लत ना कर जिसकी मुझ में ताकत नहीं। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला हमें हर दुख हर परेशानी से बचाए और हर जुल्म करने वालों के जुल्म से महफूज रखे। आमीन। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आप लोगों का कॉफ़ी मिल्क शेक कैसा बना। इसके साथ ही इजाज़त दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।